Everyone, and welcome once again to my YouTube chemistry channel Amazing Chemistry Classes. I'm your friend, your host, and educator by profile, senior scientist Dr. Rohit. Welcome you to my YouTube channel. So today we are going to discuss a new topic, that is chemistry in everyday life. So let's start with the video. So in chemistry everyday life, we are going to discuss about soaps and detergents, household bleaches, toothpaste, clothes, medicines, food, explosive fuels, rocket propellant, building and electronic materials. So first we are going to discuss about drugs and medicine. As we all know that in day-to-day basis we all require some medicines, as we have come across so many disease and problems for which to get rid of all these problems and diseases we are normally taking help of medicines. So in this chapter, first of all we are going through a few medicines and drugs. Basically, what is drugs? As far as definition of drug is concerned, a drug is any substance other than food which changes the way the body or mind functions. Okay, so this sentence is self-explanatory, I'm not going in detail. Next point is, a medicine is a chemical substance which is used for the diagnosis, prevention and treatment of a disease. Basically, medicines are the chemical compounds which have been synthesized and given to the patients to recover from the disease, any kind of problem. So basically जितने भी medicines हैं बच्चों, ये chemically synthesized होते हैं और इनका use इसीलिए किया जाता है so that in case अगर कोई भी patients को problem होती है तो उससे हमें अपने आप को cure करने के लिए, any kind of bacterial infection, viral infection or any kind of fungal infection, we are taking medicines so that we can cover up. So uses of chemicals for therapeutic action is called chemotherapy. And generally in cancers we have observed that for so many years, and nowadays cancer patients have been increasing, for which chemotherapy, that is chemical based medicines, have been used to cure the cancers also. So what is the difference between drug and medicines? So drugs, any substance that causes change in the person's and physical or psychological state. So किसी भी patients को दिया जाता drugs जब उसके psychologically कुछ प्रॉब्लम्स है, और बेसिकली सब्सटेंसेस होते हैं जो चेंज करते हैं क्या पर्सन के फिजिकल और साइकोलॉजिकल स्टेट को. वेयर इज मेडिसिन क्या, इट इज़ क्योर यूज टू क्योर और प्रिवेंट द ट्रीट और डिस्कम्फर्ट. जब किसी पर्सन को कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोई भी डिजीज़ होती है, तो वो डिस्कम्फर्ट में होता है. तो टू कवर अप दैट, टू क्योर दैट डिस्कम्फर्ट, वी आर गिविंग मेडिसिन. इन ड्रग्स वी कैन हैव डिफरेंट इफेक्ट्स ऑफ वन स्पेसिफिक इफेक्ट, ओके, एंड इन मेडिसिन must have three effective, good at carrying at the task. It has to be safe, because इसका कोई side effect नहीं होना चाहिए, medicine देते हैं, and it could have minor side effects. Now classification of drugs. So drugs are classified on the basis of pharmacological effect, drug actions, chemical structures and molecular targets. So what are pharmacological effects? So drugs are classified on the basis for their uses for a particular type of health problem. So basically pharmacological में हम लोग क्या पढ़ते हैं, किसी भी pharmaceutical medicines के, drugs के क्या impact है body के ऊपर, किसी भी health related issues को, उसमें हम pharmacological पढ़ते हैं. क्योंकि जब भी कोई medicines देते हैं, it will have an impact on that particular disease, but also it will have some other health issues also. So for example, antibiotic restrict the growth of microorganism and prevent स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन. जनरली जितने भी एंटीबायोटिक्स है, जैसे अमोक्सिसिलिन, ओफ्लॉग, सिप्रो, एजिथ्रोमाइसिन, दीज आर मेडिसिन विच आर गिवन फॉर मल्टीपल टाइप ऑफ इन्फेक्शन इन द बॉडी एंड विच एक्चुअली क्योर इट फ्रॉम दीज इन्फेक्शंस और बैक्टीरियल ग्रोथ और वायरल ग्रोथ. ओके, सो ड्रग एक्शन, इट इज़ बेस्ड ऑन द एक्शन ऑफ अ ड्रग ऑन अ पर्टिकुलर बायोकेमिकल प्रोसेस. बेसिकली किसी भी बायोकेमिकल प्रोसेस को कंट्रोल करने के लिए ड्रग्स का दिया जाता है. ड्रग्स का क्या एक्शन ही उसी के पेपर बेस्ड होता है, इट इज़ बेस्ड ऑन द एक्शन ऑफ अ ड्रग ऑन ए पर्टिकुलर बायोकेमिकल प्रोसेस. तो पर्टिकुलर बायोकेमिकल प्रोसेस के ऊपर ही इसके एक्शंस को देख के ही ड्रग्स बनाई जाती है. फॉर एग्जांपल, ऑल एंटी हिस्टामिन्स इनहिबिट द एक्शन ऑफ कंपाउंड्स, हिस्टामिन विच कॉजेज इन्फ्लेमेशन इन द बॉडी बाय स्टिमुलेटिंग द सेक्रेशन ऑफ पेप्सिन एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड. एंटी हिस्टामिन में अगर हम मैं आपको बात करूँ, तो उसमें एंटी एलर्जिक, जैसे कि एलेग्रा होती है, सिट्रिजिन्स होती है, ये हम लोग देते हैं जब भी बॉडी में कोई रिएक्शन होती है, इचिंग होती है या किसी भी तरह के सेंसेशन, एंटी इन्फ्लेमेशन होता है, उसको सप्रेस करने के लिए इस टाइप के ड्रग्स को यूज़ किया जाता है.
Now, chemical structure, drugs with similar chemical structure have similar फार्माकोलॉजिकल एक्टिविटी. अगर दो ड्रग्स के केमिकल स्ट्रक्चर सेम है तो उनका फार्माकोलॉजिकल इम्पैक्ट भी सेम ही होगा. दैट इज़ वॉट रिटन ओवर हेयर. यहाँ पे एग्जाम्पल सल्फोनामाइड्स का दिया हुआ है एंड द केमिकल स्ट्रक्चर जैसे कि आप देख पा रहे हैं इसमें सल्फोनामाइड है. सो इट्स मॉलिकुलर टारगेट्स. दिस क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन द नेचर ऑफ बायो मॉलिक्यूल्स दैट द ड्रग टारगेट सच एज कार्बोहाइड्रेट लिपिड्स एंड प्रोटीन्स. नाउ ड्रग टारगेट इंटरेक्शन मैक्रोमोलिक्यूल्स ऑफ बायोलॉजिकल ओरिजिन परफॉर्म वेरियस फंक्शंस इन द बॉडी. जो भी हमारे मैक्रो मॉलिक्यूल्स हैं इनके मल्टीपल फंक्शंस होते हैं. जैसे कि हम प्रोटीन्स की बात करें विच परफॉर्म द रोल ऑफ अ बायोलॉजिकल कैटलिस्ट इन द बॉडी. प्रोटीन्स का हमें पता है अमीनो एसिड्स होते हैं बेसिकली लॉन्ग चेन अमीनो एसिड्स. तो ये एज ए एंजाइम काम करते हैं विच इज़ हैविंग प्लेंटी ऑफ रोल इन आवर बॉडी इन डाइजेशन एंड वेरियस हार्मोनल एक्टिविटीज. तो ये इनका रोल प्ले करते हैं. सेकेंडली दीज प्रोटीन्स विच आर क्रूशल टू कम्युनिकेट सिस्टम्स इन द बॉडी. कोई भी कम्युनिकेशंस के लिए भी इनका बहुत ज़्यादा क्रूशल रोल होता है हमारे बॉडी में. थर्डली दिस प्रोटीन कैरी पोलर मॉलिक्यूल्स अक्रॉस द मेम्ब्रेन्स. और ये क्या कैरी करते हैं पोलर मॉलिक्यूल्स कैरी करते हैं. नाउ टॉकिंग अबाउट द कैटलिटिक एक्शंस ऑफ एंजाइम. इसमें लॉक एंड की मॉडल होता है. दूसरा जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं कैटलिटिक एक्शन का इसमें फर्स्ट फंक्शन ऑफ एन एंजाइम इज टू होल्ड द सब्सट्रेट फॉर अ केमिकल रिएक्शन. एक्टिव साइट्स ऑफ एंजाइम होल्ड द सब्सट्रेट मॉलिक्यूल इन अ सुटेबल पोजिशन सो दैट इट कैन बी अटैक्ड बाय द रिएजेंट इफेक्टिवली. एक्टिव साइट्स जो होती है वो बॉटम पे होते हैं एंजाइम्स में. और इसमें ये क्या करते हैं किसी भी सब्सट्रेट को ईजिली अपने अंदर होल्ड कर सके. सो द एक्टिव साइट्स ऑफ एंजाइम होल्ड द सब्सट्रेट मॉलिक्यूल एक सुटेबल पोजिशन में इसको होल्ड करते हैं सो दैट इट कैन बी ईजिली अटैक किससे हो जाए किसी भी रिएजेंट से. एंड सेकेंड क्या है सेकेंड फंक्शन ऑफ एन एंजाइम इज टू प्रोवाइड अ फंक्शनल ग्रुप दैट विल अटैक द सब्सट्रेट. तो ये एक फंक्शनल ग्रुप को प्रोवाइड करते हैं एंजाइम्स जो कि सब्सट्रेट पर अटैक कर सके कैरी आउट रिएक्शंस. नाउ टॉकिंग अबाउट ड्रग एंजाइम इंटरेक्शन. ड्रग इनहिबिट द अटैचमेंट ऑफ सब्सट्रेट ऑन द एक्टिव साइट. ये इनको एक्टिव साइट पर ड्रग्स को अटैचमेंट के लिए प्रिवेंट करते हैं. सो एंजाइम इन टू डिफरेंट वेज कौन कौन से हैं. ड्रग्स कम्पीट विद द नेचुरल सब्सट्रेट फॉर देयर अटैचमेंट इन द एक्टिव साइट ऑफ द एंजाइम सच एज कॉम्पिटिटिव इनहिबिटर्स. And some drugs do not bind to the enzyme's active site. These bind to different site of enzyme which is called allosteric site. बच्चों ये समझ में आया होगा आपको. दिस इज द डेफिनेशन ऑफ एलोस्टेरिक साइट. क्योंकि सबस्ट्रेट को जहाँ पे अटैच होना चाहिए वहाँ नहीं होके दूसरे एक्टिव साइट्स पे अटैच होते हैं जिसको एलोस्टेरिक साइट कहते हैं. दिस बाइंडिंग ऑफ इनहिबिटर्स एट एलोस्टेरिक साइट चेंजेस द शेप ऑफ द एक्टिव साइट इन सच अ वे दैट सबस्ट्रेट कैन नॉट रिकोगनाइज इट. नाउ टॉकिंग अबाउट रिसेप्टर्स एज अ ड्रग टारगेट्स. द रिसेप्टर्स आर द प्रोटीन विच आर क्रूशल टू द कम्युनिकेशन सिस्टम. ओके मेजोरिटी ऑफ दीज आर एम्बेडेड इन सेल मेम्ब्रेन इन सच अ वे दैट द स्मॉल पार्ट पजेसिंग द एक्टिव साइट प्रोजेक्ट्स आउट एट द सर्फेस ऑफ द मेम्ब्रेन ओपन इन द आउटसाइड मेम्ब्रेन ऑफ द सेल. यहाँ पे बच्चों एक एनिमल सेल का स्ट्रक्चर दिया हुआ है जिसमें आप देख सकते हैं ऑन द राइट हैंड साइड देर इज अ सेल मेम्ब्रेन ऑन विच आउटर सर्फेस देर इज अ बाइंडिंग साइट रिसेप्टर एंड ऑन द लेफ्ट हैंड साइड देर इज अ स्मॉल पार्ट ऑफ द सेल मेम्ब्रेन ऑफ द प्लाज्मा. सो बेसिकली इसमें यही दिया गया जो रिसेप्टर साइट है रिसीविंग केमिकल मैसेंजर वो रिसीव करते हैं आपके और उसमें केमिकल मैसेंजर्स के थ्रू उसमें जाते हैं बाइंडिंग साइट पर वो अटैच होने की कोशिश करते हैं. और एट टाइम्स क्या होता है दैट डिपेंड्स अपॉन द शेप ऑफ अ रिसेप्टर चेंज आफ्टर अटैचमेंट ऑफ द मैसेंजर. तो इसमें मैंने जो एक्सप्लेन किया है लेट मी रीड आउट फॉर यू दैट इन द बॉडी मैसेज बिटवीन टू न्यूरॉन्स दैट बिटवीन न्यूरॉन्स टू मसल्स इज कम्युनिकेटेड टू सर्टेन केमिकल्स. तो जो केमिकल्स होते हैं हमारे यहाँ वो न्यूरॉन्स के थ्रू मैसेजेस कन्वे होता है और दीज केमिकल्स आर नोन एज केमिकल मैसेंजर्स जिनके थ्रू न्यूरॉन्स के थ्रू मैसेज कन्वे होता है आर रिसीविंग एट द बाइंडिंग साइट पर जाके वो रिसीव करते हैं रिसेप्टर साइट प्रोटीन टू एकोमोडेट अ मैसेंजर शेप ऑफ द रिसेप्टर साइट चेंजेस. तो जो रिसीविंग एंड है उसका शेप चेंज हो जाता है अकॉर्डिंगली जो भी हमारे एक्टिव मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं उस पर बाइंड होने के लिए. दस केमिकल मैसेंजर गिव अ मैसेज टू द सेल विदाउट एंटरिंग द सेल. सेल के अंदर बाइंड ना होते हुए भी वो मैसेज कन्वे कर देते हैं. सो नाउ टॉकिंग अबाउट द थेरापेटिक एक्शंस ऑफ द ड्रग्स. जैसे कि मैंने इनिशियली आपको बताया एंटीबायोटिक्स एंटीफंगल एंटीवायरल एंटीसेप्टिक डिसइंफेक्टेंट एंटीडिप्रेसेंट एनाल्जेसिक. एंटीडिप्रेसेंट वो होते हैं बच्चों जब किसी भी पेशेंट को डिप्रेशन से जब वो उसका लो फील करता है उस डिप्रेशन को रिमूव करने के लिए जो हम ड्रग्स यूज करते हैं उसको हम एंटीडिप्रेसेंट बोलते हैं. एंटीपायरेटिक हमारे पेन्स के लिए होते हैं. एंटी हिस्टामिन कोई भी एलर्जेटिक या इन्फ्लेमेशन है हमारी बॉडी में उसको रिड्यूस करने के लिए हम एंटी हिस्टामिन देते हैं.
एंटासिड्स एसिडिटी रिफ्लक्स को एक्सेस कंट्रोल करने के लिए आजकल पेंटोप्रेजोल, रबीप्रेजोल, जिंटैक, रेनिटिडीन, दीज आर नोन एज एंटासिड्स। एंटी माइक्रोबियल ग्रोथ्स के लिए हम लोग बीटाडीन वगैरह यूज़ करते हैं। यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल दिया एंटासिड्स में, सिमेटिडीन, रेनिटिडीन, ओमेप्रेजोल, लेंसप्रेजोल, एंड दीज आर द मॉलिकुलर स्ट्रक्चर्स ऑफ डिफरेंट मॉइटीज। तो दीज आर द सब्सटेंसेज विच न्यूट्रलाइजेज द एक्सेस एसिड, रेज द पीएच टू एन अप्रोप्रिएट लेवल इन द स्टमक। जब हम कुछ ऐसे बहुत ज़्यादा ऑयली या हैवी फूड खाते हैं, उसके वजह से हमारे स्टमक के अंदर जो HCl है वो ज़्यादा सिक्रेट होता है। बिकॉज ऑफ दिस एट टाइम्स ह्यूमन बींग्स फील लाइक एसिड रिफ्लक्स और एसिड एसिडिटी। तो उसको रिड्यूस करने के लिए हम लोग कुछ टैबलेट्स यूज़ करते हैं जिनको हम एंटा एसिड्स बोलते हैं। एंटी हिस्टामाइन में हम टेरिफेनाडीन, ब्रोमोफिरामाइन यूज़ करते हैं। दीज आर द हाइपर सेंसिटिविटी ऑफ सम पर्सन्स टू सम ड्रग, द डस्ट, पॉलन, ग्रेन्स, एलर्जीज, रिजल्ट्स इन एलर्जी। जैसे भी हम लोग डस्ट में जाते हैं या सन में जाते हैं, कुछ लोगों को एंटी एलर्जी हो जाती है, बहुत ज़्यादा छींके आने लगती है। तो उसको कंट्रोल करने के लिए जो मेडिसिन देते हैं, विच एक्चुअली कंट्रोल द हिस्टामिन सिक्रीशन। सो द ड्रग्स विच इंटरफेयर विद द नेचुरल एक्शन ऑफ हिस्टामिन बाय कॉम्पिटिंग विद द हिस्टामिन फॉर बेंडिंग साइट ऑफ अ रिसेप्टर वेयर हिस्टामिन एक्सर्टेड इफेक्ट्स आर कॉल्ड एंटी हिस्टामाइन। ठीक है बच्चों, तो ये एग्जाम्पल्स हैं हमारे एंटी हिस्टामिन्स के। ट्रंकुलाइजर्स में हम लोग इप्रोनाइजिड और फिनेलिजिन यूज़ करते हैं। सो दीज आर द ड्रग्स विच आर यूज फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ स्ट्रेस, फटीग, माइल्ड एंड सीवियर मेंटल डिजीजेस। और डिप्रेशन को भी दूर करने के लिए हम लोग कई बार एंटी डिप्रेसेंट भी यूज़ करते हैं। दीज आर ऑल एग्जाम्पल। इसके अलावा हम ट्रिप्टोमार और आपके एनजेड प्लस, तो बेसिकली दीज कुछ नहीं, ये आपके मूड जो आपके डाउन होते हैं, लो फील करते हैं, उसमें दिए जाते हैं इस तरह के मेडिसिन। टॉकिंग अबाउट एनर्जेसिक्स, दीज एनर्जेसिक्स आर न्यूरोलॉजिकली एक्टिव ड्रग विच रिड्यूस एबॉलिश अ पेन, बॉडी पेन, एक्यूट पेन, मसल्स पेन, इनको रिड्यूस करते हैं विदाउट कॉजिंग इम्पेयरमेंट, कॉन्शियसनेस, मेंटल कन्फ्यूजन, इनकोऑर्डिनेशन और पैरालिसिस और सम अदर डिस्टर्बेंस और डिसऑर्डर ऑफ द नर्वस सिस्टम। किसी भी नर्वस डिसऑर्डर का जो जिसकी वजह से बॉडी में बहुत ज़्यादा एक्यूट पेन हो रहा है आपके, उनको रिड्यूस करने के लिए जो मेडिसिन यूज करते हैं विच आर नोन एज एनाल्जेसिक्स। एनाल्जेसिक्स कैन बी क्लासिफाइड इन टू नॉन नार्कोटिन एनाल्जेसिक्स। नॉन नार्कोटिक एनाल्जेसिक्स आर द मेडिकेशन यूज टू कंट्रोल द पेन एंड इन्फ्लेमेशन। नॉन नार्कोटिक आर यूज टू ट्रीट एक्यूट और परसिस्टेंट पेन दैट इज माइल्ड टू मॉडरेट, एंड दे ऑल्सो मे बी यूज इन कॉम्बिनेशन विद अदर मेडिकेशन। एनाल्जेसिक्स में मैं अगर आपको बात करूँ, आइबुप्रोफेन, इसमें आइबु प्लस पैरासीटामोल का कॉम्बिनेशन होता है जो आपके पेन को सडनली कम करता है। एस्प्रिन में यूज़ होता है, मोटरिन आपको यूज़ करते हैं। नार्कोटिक एनाल्जेसिक्स में अगर मैं आपको बात करूँ, जैसे मॉर्फिन, कोडीन, हीरोइन, जब एक्यूट पेन होता है इन केस ऑफ कैंसर, इन केस ऑफ HIV, तो बच्चों उस पेन को एक्चुअली रिड्यूस करने के लिए, अदरवाइज पेशेंट विल नॉट बी एबल टू बियर टू ट्रीट सच डिजीजेज, वी आर यूजिंग सम विद टेकिंग द हेल्प ऑफ नार्कोटिक एनालिसिस। इसमें मैंने एग्जाम्पल दिया मॉर्फिन, कोडीन, हीरोइन। लेट मी रीड आउट द स्टेटमेंट ऑफ द नार्कोटिक आर द मेडिकेशन दैट मिमिक द एक्टिविटी ऑफ एंड्रोफिन्स सब्सटेंसेज प्रोड्यूस बाय द बॉडी टू कंट्रोल द पेन। बेसिकली इट रिड्यूसेज द सेक्रेशन ऑफ एंड्रोफिन्स एंड नार्कोटिक्स आर यूज टू ट्रीट acute pain related to surgery and medical procedure as well as for the persistent and breakthrough pain. Okay, morphines and many other of its homologues administered in the medical dose relieve pain and produce sleep. Isme sleep drowsiness aa jata hai, patients ko thoda sa relief milta hai, excess of pain during surgery or after post surgery, and it's a very good drugs to be used after surgery and especially in diseases like cancer where there's acute pain because of tumor formation. नॉट टॉकिंग अबाउट एंटी माइक्रोबियल्स, इसमें पेनिसिलिन का मैंने आपको एग्जाम्पल दिया है। एंटी माइक्रोबियल ड्रग्स आर दोज विच आर यूज टू क्योर डिजीज बाय द कॉज बाय द माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म, वायरसेज, फंगाई। दीज आर द सब्सटेंसेज विच इन लो कंसेंट्रेशन ईदर किल और इनहिबिट द ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म बाय इनहिबिटिंग देयर मेटाबॉलिक प्रोसेसेस। नॉट टाइप्स ऑफ एंटीबायोटिक्स, इसमें मैंने एग्जाम्पल्स जो दिए। बैक्टीरिया साइड में मैंने पेनिसिलिन, एमिनोग्लाइकोसाइड, ओफ्लॉक्सासिन, नॉरफ्लॉक्स, एंड बैक्टीरियोस्टैटिक में एरिथ्रोमाइसिन, टेट्रासाइक्लिन, क्लोरामफेनिकॉल। सो द फुल रेंज ऑफ माइक्रोऑर्गेनिज्म अटैक बाय एन एंटीबायोटिक इज कॉल्ड स्पेक्ट्रम, एंड द एंटीबायोटिक विच किल और इनहिबिट अ वाइड रेंज ऑफ ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया आर कॉल्ड ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स। एग्जाम्पल आर ओफ्लॉक्सासिन, क्लोरामफेनिकॉल, एंटीबायोटिक विच आर इफेक्टिव मेनली अगेंस्ट ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव, इनको हम नैरो स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स कहते हैं। एग्जाम्पल आर पेनिसिलिन, एंड द एंटीबायोटिक विच आर इफेक्टिव अगेंस्ट अ सिंगल ऑर्गेनिज्म डिजीज आर कॉल्ड लिमिटेड स्पेक्ट्रम। जो पर्टिकुलर एक स्पेसिफिक डिजीज के लिए यूज होते हैं उसको हम लिमिटेड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स बोलते हैं।
एंटीसेप्टिक्स एंटी डिसइंफेक्टेंट्स में जो हम यूज़ करते हैं बेसिकली, उसमें फ्यूरासिन और सोफ्रामाइसिन, जब भी कोई हमारा कट्स हो जाता है उसमें क्या, वूंड्स में अगर कोई माइकोऑर्गेनाइज्म को ग्रोथ का हमें प्रिवेंट करना है उसके लिए हम एंटीसेप्टिक्स यूज़ करते हैं। डिसइंफेक्टेंट्स आर द केमिकल सब्सटेंस विच किल माइक्रोऑर्गेनिज्म बट आर नॉट सेफ टू बी अप्लाई टू द लिविंग टिश्यू। लिविंग टिश्यू में नहीं लगाते हैं ये, जब भी किसी माइक्रोऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को थोड़ा सा हमें क्लीन करना होता है अपने वूंड में जहाँ पस सेल्स डिपॉजिट होते हैं तो डिसइंफेक्टेंट्स यूज़ करते हैं। दीज आर अप्लाई टू इनएनिमेट ऑब्जेक्ट्स सच एज फ्लोर और ड्रेनेज में भी डालते हैं सो दैट कि वहाँ माइक्रो ग्रोथ नहीं होनी चाहिए। इसमें एग्जाम्पल्स है 1% सोल्यूशन ऑफ फिनॉल और 0.4 to 0.2 ppm एक्वस सोल्यूशन ऑफ क्लोरीन एंड लो कंसनट्रेशन ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड। इसमें हम लोग आजकल सोडियम ऑक्सी क्लोराइड भी यूज़ करते हैं जिसको हाइपर सोल्यूशन बोलते हैं डिसइनफेक्टेंट्स में। नाउ टॉकिंग अबाउट एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स, सो दीज आर द केमिकल सब्सटेंस विच आर यूज टू चेक प्रेगनेंसी इन वुमेन टू कंट्रोल द बर्थ एंड टू प्रिवेंट द फर्टिलाइजेशन इन द फीमेल्स। वी आर नॉर्मली यूजिंग एंटी फर्टिलिटी ड्रग्स, दिस कंट्रोल्स द फीमेल मेंस्ट्रुअल साइकिल एंड ओव्यूलेशन एंड सम ऑफ द कॉमनली यूज पिल्स कंटेन अ मिक्सचर ऑफ नोरिथ्रिड्रोन प्रोजेस्टेरोन डेरिवेटिव एंड नॉमिस्ट्रॉल एंड ईस्ट्रोजन। ऑल सच ड्रग्स आर एक्सपेक्टेड टू हैव साइड इफेक्ट्स, इनके बहुत ज़्यादा साइड इफेक्ट्स होते हैं, नॉर्मल कंसीव में काफ़ी प्रॉब्लम करते हैं इन लेटर। सो बेसिकली दीज आर ड्रग्स विच टू बी यूज बाय द फीमेल्स ओनली अंडर द ऑब्जर्वेशन ऑफ गाइनी। टॉकिंग अबाउट सोप्स एंड डिटर्जेंट्स, सोप्स आर द बेसिकली सोडियम सॉल्ट्स हायर फैटी एसिड्स एंड द क्लीनिंग एजेंट कैन बी डिफाइंड एज अ नेचुरल और सिंथेटिक सब्सटेंस दैट आर यूज टू असेस द क्लीनिंग प्रोसेस। क्लीनिंग इज प्राइमरली द रिमूवल ऑफ डर्ट स्टेन्स टफ टफ स्टेन्स एंड डस्ट। ओके, टू टाइप्स ऑफ डिटर्जेंट्स आर यूजली यूज इन क्लीनिंग एजेंट, दीज आर द सोप्स एंड सिंथेटिक डिटर्जेंट्स। दीज इम्प्रूव द क्लीनिंग प्रॉपर्टीज ऑफ वाटर, दीज हेल्प इन रिमूवल ऑफ फैट्स विच बाइंड अदर मटेरियल टू द फैब्रिक और स्किन। हियर आई हैव गिवन एन एग्जाम्पल, सोडियम स्टीरेट इज अ वंडरफुल एग्जाम्पल ऑफ अ सोप एंड ग्लिसरॉल एज अ बाई प्रोडक्ट। दिस इज द केमिकल रिएक्शन थ्रू विच वी कैन प्रिपेयर द सोप्स। सोप्स आर बेसिकली सोडियम और पोटेशियम सॉल्ट ऑफ हायर फैटी एसिड। लाइक हायर फैटी एसिड वी कैन टेक एन एग्जाम्पल ऑफ लॉरिक एसिड, पामिटिक एसिड एंड स्टेरिक एसिड। एंड सोप्स आर फॉर्म बाय द हीटिंग ऑफ ऑयल विथ सोडियम हाइड्रोक्साइड। दिस प्रोसेस ऑफ सिंथेसिस ऑफ सोप इज नोन एज सैपोनिफिकेशन। सो देर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ सोप्स आई हैव डिस्कस हियर, टॉयलेट सोप, फ्लोटिंग सोप्स, ट्रांसपेरेंट सोप्स, मेडिकेटेड सोप्स, शेविंग सोप्स, लॉन्ड्री सोप्स, सोप चिप्स, सोप ग्रेन्यूल्स एंड सोप पाउडर। सो बच्चे थैंक यू सो मच, आई होप आप लोगों को अच्छा लगेगा। एंड एज आई ऑलवेज सेड दीज वीडियोज आर ओनली फॉर दोज स्टूडेंट्स, स्पेसिफिकली फॉर दोज हु कैन नॉट अफोर्ड एक्सपेंसिव ट्यूशंस एंड कोचिंग सेंटर्स। रेस्ट ऑल कैन एन्जॉय माई वीडियो, डू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।